राम जी को मीठे बेर बहुत पसंद है, इसलिए सभी बंदर खेतों की खुदाई करते हैं और उसमें मीठे बेर के बीजों को बोते हैं। लेकिन इंद्रदेव बारिश नहीं करते हैं और नदियां तालाब सूख जाते हैं। फिर बंदर परेशान हो जाते हैं। फिर सभी बंदर हनुमान जी के पास जाते हैं और अपनी परेशानी बताते हैं। हनुमान जी बंदरों को महायज्ञ करने का आदेश देते हैं। फिर सभी बंदर यज्ञ करने लगते हैं और इंद्रदेव खुश हो जाते हैं और बारिश होने लगती है। कुछ दिनों बाद पेड़ों पर खूब सारे बेर आने लगते हैं और बंदर मीठे बेरों को तोड़ते हैं और भगवान श्री राम जी के पास ले जाते हैं। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।